आज हम बनाने वाले हैं मज़ेदार सी सॉफ्ट एंड क्रीमी रेसिपी जो कि बन जाएगी बिल्कुल सिंपल से इंग्रेडिएंट से, वो भी मिनटों में। मुझे यकीन है कि अगर किसी को वेजिटेबल नहीं भी पसंद ना वो भी इसको खाएगा। इसके लिए हमें चाहिए होंगे उबले हुए आलू, शिमला मिर्च, प्याज, क्रीम ऐड करेंगे, नमक, काली मिर्च, रेड चिली फ्लेक्स, धनिया पाउडर। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और ब्रेड स्लाइसिस पर लगा देंगे। फिर थोड़ा सा दूध लेंगे, इसमें नमक, लाल मिर्च और 2 अंडे डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ब्रेड को अच्छे से एग में कोट करके दरमियानी सी आंच पर इसको फ्राई कर लेंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में बताएं। मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। गुड बाय।